A very good morning to all of you students. Welcome to the psychology class. And how are you students? I just hope you all are happy and healthy. Please do study. This is your board, so definitely you have to pay more hard work and more attention. Okay students, let's start. So we are continuing chapter number 7, social influences and group processes. And we had already understand the concept of group, features of group, types of group, group formation, the stages of group formation, and the reasons why people join group. Okay, so these topics we had already covered, and today we are discussing about the social influences, the group influences. Okay, how the group, how the peoples are influence us, why individuals' behavior are influenced by the group. Okay, so today's topic is influences of group. On individual behavior. Okay, influences of group on individual behavior. Okay, so basically in previous chapter, in the chapter number 6, we already understand the concept of social influences. Okay, the social facilitation and the social inhibition. At the same time, we also discuss a small topic, social loafing. So in this section, we understand the concept of social loafing in detail, and we also understand the social influences. That means the group influences, that means the facilitation, group facilitation. Okay, so let's start. So we have seen that groups are powerful as they are able to influence the behavior of individuals. So what is the nature of this influences? What impact does the presence of others have on our performance? That this is the question. So we will discuss two situations. An individual's first is an individual's performing and actively alone in the presence of others, that means the social facilitation. And second is an individual's performance on actively along with the others as part of a larger group. This is the concept of social loafing. So since social facilitation have been briefly discussed in the chapter number 6, and we would try to understand the phenomena of social loafing in this section. Okay, so concept of social facilitation we had already covered in the chapter number 6, and in this section you understand the concept of social loafing. Okay, social facilitation, that means ek aisa phenomena, ek aisa aspect jiski wajah se jo individual performance hoti hai wo increase hoti hai. Definitely uska jo impact hota hai, group ka impact ya kisi social group ka जो इम्पैक्ट होता है उसकी वजह से परफॉर्मेंस किसी इंडिविजुअल की इंक्रीज होती है. एंड इन द सोशल लूफिंग इसका जस्ट अपोजिट होता है. ठीक है, विद द प्रेजेंस ऑफ अदर्स, विद द इन्फ्लुएंस ऑफ द ग्रुप और द सोशल ग्रुप, डेफिनेटली जो परफॉर्मेंस है आपकी वो डिक्रीज हो जाती है. क्यों डिक्रीज होती है? बिकॉज यू फील दैट यू आर नॉट ओनली रिस्पॉन्सिबल. ठीक है, दैट्स व्हाई आपकी जो परफॉर्मेंस होती है वो डिक्रीज होने लगती है. सो लेट्स डिस्कस द कॉन्सेप्ट ऑफ सोशल लूफिंग. Social facilitation research suggests that presence of others leads to arousal and can motivate individuals to enhance their performance. And if they are already good at solving something, so this enhancements occur when a person's effort are individually evaluated. What would happen if effort of an individual in a group are polled so that you look at the performance of the group as a whole? So do you know what often happen? So it has been found that individuals work less hard in a group
than they do when performing alone. This point to a phenomena refers to as social loafing. Social loafing is a reduction of individual's effort when working on a collective task. ठीक है, आपने पढ़ा in just previous JK chapter कि why social influence, the social facilitation is happening. Definitely there are four point. Okay, the first important is arousal. Definitely आपका arousal high हो जाता है जब आपको ये पता चलता है कि कोई आपको observe कर रहा है, आपके performance को notice किया जा रहा है. Okay, और second evaluation apprehension. आपको ये fear होता है कि जो people हैं वो आपको judge करेंगे, evaluate करेंगे on the basis of positive, negative. ठीक है, on the basis of criticism or the appreciation. ठीक है, second third क्या था आपका? Co-action. ठीक है, co-action that's mean आपका compare किया जाएगा performance किसी से, आपको competition में part लेना है. और एक और important phenomena था कि अगर जो task आप perform कर रहे हो वो आपके लिए familiar है या unfamiliar है, आपके लिए वो simple task है या difficult task है. ठीक है, so definitely इन चार points के basis पे आप understand कर रहे थे कि किस तरह का social facilitation होगा. ठीक है, जब आप ये फील करते हो कि आपका इवेल्युएशन हो रहा है और जो पीपल हैं वो आपके परफॉर्मेंस को, आपके हार्डवर्क को, आपके वर्क को नोटिस करेंगे, इवेल्युएट करेंगे, जज करेंगे, बट जब आपको ये रियलाइज होता है कि कोई आपको देख नहीं रहा, नो वन इज कंसिडर यू, ठीक है, आपको कोई देख नहीं रहा, कोई ऑब्जर्व नहीं कर रहा, आपकी परफॉर्मेंस का किसी भी तरह से इवेल्युएशन नहीं हो रहा, ठीक है, बल्कि ग्रुप की परफॉर्मेंस का इवेल्युएशन हो रहा है, ग्रुप के टास्क का इवेल्युएशन हो रहा है, इंडिविजुअली आपका अराउजल लेवल डिक्रीज हो जाता है, आपको इवेल्युएशन एप्रीहेंशन का फियर नहीं रहता, कॉम्पिटिशन का फियर नहीं रहता. ठीक है, सो दिस फिनोमेनन, इस सिचुएशन में क्या होगा, जब आपको लगेगा कि कोई हमें नहीं इवेल्युएट कर रहा है, कोई हमें नहीं अटेंशन कर रहा है, अटेंशन दे रहा है, कोई हमें नहीं ऑब्जर्व कर रहा है, सो डेफिनेटली आप थोड़े लेजी फील करते हो, आप जो हार्डवर्क, जितना एफर्ट आप प्रीवियसली सेपरेट परफॉर्मेंस के लिए दे रहे थे, उतना एफर्ट आप नहीं देते. ठीक है, सो ये जो लेजीनेस हो जाती है, आपका जो अराउजल लेवल डिक्रीज हो जाता है, इवेल्युएशन एप्रिहेंशन का फियर खत्म हो जाता है, दिस फिनोमेना इज नोन एज सोशल लूफिंग. ठीक है, तो क्या है सोशल लूफिंग? So it has been found that individuals work less hard in a group than they do when performing alone. So this phenomena referred as social loafing. Okay.
सो दैट्स मीन जब आप किसी ग्रुप में परफॉर्म कर रहे होते हो सो आपका जो एफर्ट होता है, जैसे आप एक अकेले अगर आपको अलोन परफॉर्मेंस करने के लिए कहा जाए तो जितना एफर्ट आप लगाते हो, जितना आप ज़्यादा हार्डवर्क करते हो, उतना हार्डवर्क आप जब आप एक ग्रुप में परफॉर्म कर रहे होते हो तो नहीं पे करते हो. दिस फिनोमेना इज नोन एज सोशल लूफिंग. सोशल लूफिंग इज अ रिडक्शन इन इंडिविजुअल्स एफर्ट व्हेन वर्किंग ऑन अ कलेक्टिव टास्क. ठीक है, सोशल लूफिंग क्या है? सोशल लूफिंग इज अ रिडक्शन इन इंडिविजुअल्स एफर्ट व्हेन वर्किंग ऑन अ कलेक्टिव टास्क. दैट इज वन इन विच आउटपुट आर पोल्ड विथ दोज ऑफ अदर ग्रुप मेंबर्स. एन एग्जाम्पल ऑफ सच अ टास्क इज इन द गेम ऑफ tough or board. So it is not possible for you to identify how much force each member of the team has been exerting, and such situations give opportunity to group members to relax and become a free rider. Okay, so this phenomena has been demonstrated in many experiments by Layton and his associates, who ask group of male students to क्लैप और चीयर्स एज लाउडली एज पॉसिबल एज दे. ठीक है, सो ये जो फिनोमिना है जहाँ पे आप जब ग्रुप में परफॉर्म करते हो तो आपका जो इंडिविजुअल एफर्ट होता है वो डिक्रीज हो जाता है, लेस हो जाता है आपका एफर्ट, आपका हार्डवर्क, एज कम्पेयर टू जैसे कि आप अकेले परफॉर्म कर रहे थे. ओके, सो डेफिनेटली जो एक टफ और वॉर का जो एक गेम होता है उसमें ये फिनोमिना देखा गया है कि अगर आप ग्रुप में आपको रस्सी खींचनी होती है तो डेफिनेटली आपका जो एफर्ट होता है वो लेस होता है, क्योंकि आप ये फील कर रहे होते हो कि अदर इंडिविजुअल्स जो हैं वो भी रिस्पॉन्सिबल है और वो तो अपना वर्क कर रहे हैं तो मुझे बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाने की ज़रूरत नहीं है. सो इस माइंडसेट के साथ, इस थॉट के साथ आपका जो एफर्ट रहता है वो डिक्रीज होता जाता है. सो डेफिनेटली लैटिन एंड हिज एसोसिएट ने जो स्टडी की, हु आस्क्ड ग्रुप ऑफ मेल स्टूडेंट्स टू clap and cheer as loudly as possible as they. So, we are interested is in knowing how much noise people make in social setting. So, they varied the group size. Individuals were either alone or in group of 2, 4, and 6. So, the results of the study shown that although the total amount of noise rose up as size increased, the amount of noise produced by each participants dropped. So in other words, each participants put in less effort as the group size increased. And why does social loafing occur? The explanation offered are. ठीक है, so होता क्या है, ये जो लैटिन ने एक एक्सपेरिमेंट किया था, लैटिन और उसके कलीग्स में इन्होंने क्या किया कि कुछ ग्रुप्स ऑफ पीपल्स को बुलाया, कुछ इंडिविजुअल्स को एक स्टडी में पार्टिसिपेट करने को कहा गया, जहां उन्हें इंस्ट्रक्शन दिया गया कि एक गेम चल रहा है उसमें आपको जितना ज़्यादा मैक्सिमम आप लाउडली नॉइज कर सकते हो, चीयर्स कर सकते हो, आपको करना है. सो देखा गया कि इंडिविजुअली अगर वो चीयर कर रहे थे, जो कि अप्रिशिएट कर रहे थे, लाउडली बोल रहे थे, सो डेफिनेटली इंडिविजुअली जो कर रहे थे उनका एफर्ट ज़्यादा था. और जैसे जैसे ग्रुप का साइज बढ़ रहा था, ग्रुप का साइज क्या रखा गया था, पहले एक इंडिविजुअल, देन 2, 4, और 6, ये 3 साइजेस रखे गए थे. तो जैसे जैसे ग्रुप का साइज बढ़ रहा था वैसे वैसे जो इंडिविजुअल एफर्ट था वो डिक्रीज हो रहा था, हालांकि जो टोटल नॉइज थी वो इंक्रीज हो रही थी. सो डेफिनेटली एक इंडिविजुअल जितनी नॉइज प्रोड्यूस कर सकता है और 6 इंडिविजुअल जितनी प्रोड्यूस कर सकते हैं उसमें डिफरेंसेस हैं. बट एक इंडिविजुअल जिस एफर्ट के साथ अलोन नॉइज प्रोड्यूस कर रहा है, जब वो 6 के ग्रुप में है तो इंडिविजुअली वो कितनी नॉइज प्रोड्यूस कर रहा है उस लेवल में डिडक्शन आ रहा था, वो डिक्रीज हो रही थी एट द टोटल नॉइज जो थी वो डेफिनेटली इंक्रीज हो रही थी. ठीक है, सो इस स्टडी से ये प्रूफ हुआ कि आप अगर जितना ज्यादा लार्जर ग्रुप रहता है, आप जितने ज्यादा लोगों में इन्वॉल्व होते हो, वहां पे आपका जो इंडिविजुअल एफर्ट रहता है, इंडिविजुअल जो इनिशिएशन होता है वो डिक्रीज हो जाता है. ओके, ऐसा होता क्या? नाउ द क्वेश्चन इज दैट कि क्यों होता है ऐसा, व्हाट आर द फैक्टर्स जो उसमें रोल प्ले करते हैं कि क्यों ऐसा हम फील करते हैं. जिस तरह से हम फैसिलिटेशन का एक्सप्लेन कर सकते हैं, नो डाउट हम सोशल लूफिंग को भी एक्सप्लेन कर सकते हैं. सो दिस एक्सप्लेन्स ऑफर फर्स्ट पॉइंट इज ग्रुप मेंबर्स फील लेस रिस्पॉन्सिबल फॉर द ओवरऑल टास्क एंड बीइंग परफॉर्म्ड एंड देयरफॉर एक्सर्ट लेस एफर्ट. ठीक है, तो ग्रुप मेंबर होते हैं वो क्या फील करते हैं, वो फील करते हैं कि जो उनका जो कि रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो लेस रिस्पॉन्सिबल अपने आप को फील करते हैं, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को डिक्रीज लेवल में फील करते हैं.
ठीक है. तो उनके लिए ओवरऑल जो टास्क है, जो टास्क परफॉर्मेंस है, वो सिर्फ उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है. ठीक है, सो ऐसा फील करते हैं, और वो फील करते हैं कि आई एम नॉट ओनली रिस्पॉन्सिबल. दैट्स वाई उनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली फीलिंग होती है वो डिक्रीज होती है. लो लेवल ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी फील करते हैं वो, इस वजह से वो उतना एफर्ट नहीं लगाते, उतना हार्डवर्क नहीं करते जितना कि वो अलोन करते हैं. सो दिस इज द फर्स्ट रीजन. सेकेंड इज, नाउ द राइट द पॉइंट. ओके, तो फर्स्ट इज लेस रिस्पॉन्सिबल, वो खुद को लेस रिस्पॉन्सिबल फील करते हैं. सेकेंड इज मोटिवेशन ऑफ मेंबर्स डिक्रीज बिकॉज दे रियलाइज दैट देयर कॉन्ट्रीब्यूशंस विल नॉट बी इवेलुएटेड ऑन इंडिविजुअल बेसिस. ठीक है, मोटिवेशन लेवल लो हो जाता है उनका. मोटिवेशन डिक्रीजेस बिकॉज उनको इवैल्यूएशन का कोई डर नहीं रहता. उन्हें पता रहता है कि वो अगर वो अलोन ज़्यादा एफर्ट भी करेंगे, बहुत ज़्यादा हार्डवर्क ही करेंगे, तब भी उनको क्रेडिट नहीं दिया जाएगा. क्रेडिट तो पूरे ग्रुप को जाना है, और उनके बिहेवियर को आइसोलेटेड फॉर्म में इंडिविजुअली इवैल्यूएट नहीं किया जा रहा, उनको ऑब्जर्व नहीं किया जा रहा, उनके बिहेवियर को सेपरेटली इवैल्यूएट नहीं किया जा रहा है. सो दैट्स व्हाई उनका जो मोटिवेशन लेवल होता है वो डिक्रीज हो जाता है. ओके, सो दिस इज द सेकेंड पॉइंट. Now the third is, the performance of the group is not to be compared with other group. ठीक है, जो performance होती है वो किसी other group से compare नहीं की जा रही होती है. ठीक है, no comparison. So there is no performance comparison with other group. Next is, there is an improper coordinations of or no coordination among member. ठीक है, जो individual coordination होना चाहिए between the members of the group वो नहीं होती, वो लेस लेवल की होती है. उनके बीच का कम्युनिकेशन और कोऑर्डिनेशन बहुत एप्रोप्रिएट नहीं होता, बहुत एग्जैक्टली सही मैनर में नहीं होता. दैट्स व्हाई जो उनकी परफॉर्मेंस होती है वो डिक्रीज होती है. ठीक है, इनप्रॉपर कोऑर्डिनेशन. नेक्स्ट इज, belonging to the same group is not important for member and it is only an aggregate of individual. ठीक है, मतलब आपकी isolated identity, आपकी individual identity highlighted नहीं हो रही. You are the only member of the group. So definitely आपकी जो belongingness है उस group के लिए वो ज़्यादा important है, बल्कि आपकी जो aggregate individual की performance को measure किया जाए, so definitely आपकी अपनी identity नहीं highlighted होती है. ठीक है, belonging to the same group is not important for member and it is only an aggregate of individual. ठीक है, बहुत ज़्यादा concern नहीं हो अपने group के लिए, बहुत ज़्यादा dedication नहीं है कि you are the member of the group और आपको उसके लिए कुछ करना है. सो आप बस एक agree हो उस group के part हो, उस group के member हो, देखिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेवल आपका नहीं है. सो डेफिनेटली यहाँ पे जो आपकी बिलोंगिंगनेस है उस ग्रुप के लिए बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड लेवल की, बहुत ज़्यादा हायर लेवल की नहीं है. ठीक है, belonging to the same group is not so important.
So this is the fifth point. So these points basically जो previous points थे वो explain कर रहे थे कि why this is happening, why the social looping is happening. Now the move to the second point कि how we control social looping, how we reduce the social looping. Okay, so this is the reducing strategy. किस तरह से हम सोशल लूफिंग को रिड्यूस कर सकते हैं. सोशल लूफिंग मे बी रिड्यूस्ड बाय, ठीक है, फर्स्ट पॉइंट क्या कर सकते हैं हम, मेकिंग द एफर्ट ऑफ ईच पर्सन आइडेंटिफाइबल. ठीक है, जो भी एक इंडिविजुअल का एफर्ट है उसे नोटिस किया जाए, उसे हाईलाइट किया जाए, इवन इंडिविजुअल को अप्रिशिएट किया जाए. ठीक है, तो जब हम इंडिविजुअल एफर्ट को नोटिस करेंगे उस, तो डेफिनेटली जो वो जो इंडिविजुअल है उसका अराउजल लेवल हाई होगा, उसे इवैल्यूएशन का डर होगा, इवैल्यूएशन एप्रिहेंशन का कॉन्सेप्ट यहाँ पे इंट्रोड्यूस होगा. सो फर्स्ट पॉइंट इज मेकिंग द एफर्ट ऑफ ईच पर्सन आइडेंटिफाइबल. मेकिंग द एफर्ट ऑफ ईच पर्सन identifiable. ठीक है, आइडेंटिफाई करना होगा हमें हर एक इंडिविजुअल का एफर्ट. सेकेंड किस तरह से हम रिड्यूस कर सकते हैं सोशल लूफिंग को, इंक्रीजिंग द प्रेशर टू वर्क हार्ड. ठीक है, दैट्स मीन हम जो मेकिंग ग्रुप मेंबर्स कमिटेड टू सक्सेसफुल टास्क परफॉर्मेंस. ठीक है, इंक्रीजिंग द प्रेशर टू वर्क हार्ड. हम जो वर्क प्रेशर में जो इंस्ट्रक्शन है या जो भी उस ग्रुप में लीडर है उसके थ्रू ये मैसेज जाना चाहिए ग्रुप के अदर मेंबर्स को कि यू हैव टू वर्क हार्ड. ठीक है, उसके बेसिस पे कुछ पनिशमेंट का भी हम प्लान कर सकते हैं या किस तरह का क्रिटिसिज्म का प्लान कर सकते हैं. तो डेफिनेटली वहां पे हमको एक ऐसा मैसेज जनरेट करना होगा कि वो अपना वर्क हार्ड करे, अपना 100% दे उस ग्रुप के लिए, उस टास्क के लिए पर्टिकुलरली. इंक्रीजिंग द प्रेशर टू वर्क हार्ड. ओके, हार्ड वर्क के लिए प्रेशर जो है उसे इंक्रीज किया जाना चाहिए. नेक्स्ट इज इंक्रीजिंग द एपरेंट इम्पॉर्टेंस और वैल्यू ऑफ अ टास्क. ठीक है, जो भी टास्क वो परफॉर्म कर रहे हैं जब वो उसकी वो वैल्यू समझेंगे, उसे वो वैल्यूएबल समझेंगे, तभी उसके लिए वो हार्डवर्क करेंगे और ज्यादा एफर्ट देंगे. ठीक है, अगर उनके लिए वो जो टास्क है वो बहुत इंपॉर्टेंट टास्क नहीं है और वो उसके लिए बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड और बहुत ज्यादा कंसर्न नहीं है, सो डेफिनेटली उनका जो एफर्ट होगा वो हाई नहीं होगा. सो जो भी टास्क उन्हें दिया जा रहा है उसकी जो इम्पोर्टेंस है उसे एपरेंटली इंक्रीज किया जाना चाहिए. सो इंक्रीजिंग द एपरेंट इम्पोर्टेंस और वैल्यू ऑफ अ टास्क. इंक्रीजिंग द apparent importance or value of a task, of a task. ठीक है, सो ये किया जाना चाहिए कि जो उस टास्क की जो इंपॉर्टेंस है उसे इंक्रीज किया जाना चाहिए. नेक्स्ट इज मेकिंग पीपल फील दैट देयर इंडिविजुअल कॉन्ट्रीब्यूशन इज इम्पॉर्टेंट. उन्हें फील कराना चाहिए कि उनका जो इंडिविजुअल कॉन्ट्रीब्यूशन है वो भी इम्पॉर्टेंट है. सो नेक्स्ट इज मेकिंग पीपल फील दैट देयर
इंडिविजुअल कॉन्ट्रीब्यूशन इज इंपॉर्टेंट. ठीक है, जो उनका इंडिविजुअल कॉन्ट्रीब्यूशन है वो इंपॉर्टेंट है, ये बताना चाहिए उन्हें. एंड द लास्ट पॉइंट इज स्ट्रेंथनिंग ग्रुप कोहेसिवनेस विच इंक्रीज द मोटिवेशन फॉर सक्सेसफुल ग्रुप आउटकम. ठीक है, सो लास्ट इज increasing group cohesiveness for motivation. ठीक है, ग्रुप कोहेसिवनेस को इंक्रीज किया जाना चाहिए, जिसके थ्रू जो इंडिविजुअल्स हैं, जो मेंबर्स हैं उस ग्रुप के, उनका मोटिवेशन लेवल हाई हो और वो परफॉर्म करने के लिए जो कि सक्सेसफुली परफॉर्म करने के लिए इंटरेस्टेड हो. ओके, सो दीज आर द पॉइंट्स थ्रू विच वी कंट्रोल द कॉन्सेप्ट ऑफ सोशल लूफिंग, द फिनोमेना ऑफ सोशल लूफिंग. इसे हम कंट्रोल कर सकते हैं, इसे हम जो कि कुछ स्ट्रेटेजीज है जिसके थ्रू हम इसे कंट्रोल कर सकते हैं. दिस इज ऑल अबाउट द सोशल लूफिंग. मूव टू द नेक्स्ट टॉपिक विच इज ग्रुप पोलराइजेशन. दिस इज ऑल्सो अंडर द सोशल इन्फ्लुएंसेस. So the topic is group polarization. So we all know that important decisions are taken by groups and not by individuals. ठीक है, जब आप एक ग्रुप के मेंबर हो, आप उस ग्रुप में कोई टास्क परफॉर्म कर रहे हो, तो जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस बने हैं उसके थ्रू आपको उस ग्रुप के जो लीडर हैं या जो भी मेंबर्स हैं वो एक कलेक्टिव वे में कोई डिसीजंस लेते हैं. ठीक है, सो जो डिसीजंस होते हैं किसी ग्रुप का, वो एक ग्रुप का डिसीजन होता है, नॉट इंडिविजुअल. ठीक है, किसी एक इंडिविजुअल का डिसीजन नहीं होता है, वो फॉलो किया जाता है सभी उस ग्रुप के मेंबर्स के थ्रू. सो फॉर एग्जांपल, अ डिसीजन इज टू बी टेकन वेदर अ स्कूल हैज टू बी एस्टैब्लिश्ड इन अ विलेज. सच अ डिसीजन हैज टू बी अ ग्रुप डिसीजन. ओके, एंड वी हैव ऑल्सो सीन दैट व्हेन ग्रुप टेक डिसीजन देयर इज अ फियर दैट द फिनोमिना ऑफ ग्रुप थिंक मे सम टाइम आकर. ठीक है, सो क्या होता है कि आपने ये ऑलरेडी पढ़ा है कि जब आप ग्रुप में कोई डिसीजंस ले रहे होते हो, सो सम टाइम एक्सेसिव कोहेसिवनेस के ड्यू टू एक्सेसिव कोहेसिवनेस देयर इज अ फिनोमेना ऑफ ग्रुप थिंकिंग. एंड विद इन्फ्लुएंस ऑफ ग्रुप थिंकिंग हो सकता है कि आपका जो डिसीजन हो वो अप्रोप्रिएट ना हो, ग्रुप के वेलफेयर के लिए ना हो. ठीक है, ग्रुप के जो कि कह सकते हैं कि ग्रुप को उससे बेनिफिट ना हो बल्कि लॉस हो. ठीक है, सो डेफिनेटली यहाँ पे जो ग्रुप का डिसीजन होता है वो कई सारे फिनोमिना की वजह से इन्फ्लुएंस होता है. ग्रुप शो अनदर टेंडेंसी रिफर्स टू एज ग्रुप पोलराइजेशन. ठीक है, सिर्फ आपने अभी सिर्फ ग्रुप थिंकिंग का फिनोमिना पढ़ा, ग्रुप थिंक का. नाउ एक और फैक्टर है, एक और फिनोमिना है जो ग्रुप के डिसीजंस को इन्फ्लुएंस करता है. द फिनोमिना इज नोन एज ग्रुप पोलराइजेशन. ग्रुप पोलराइजेशन इट हैज रिफर्स टू अ ग्रुप पोलराइजेशन. ग्रुप शो अनदर टेंडेंसी रिफर्स टू एज ग्रुप पोलराइजेशन. It has been found that group are more likely to take extreme decisions than individuals alone. ठीक है,
समटाइम होता क्या है, ग्रुप का जो डिसीजन होता है वो शायद वो इंडिविजुअल उतने एक्सट्रीम डिसीजन ना लेता जितना कि ग्रुप कोई ले लेता है. सो दिस फिनोमेना इज नोन एज ग्रुप पोलराइजेशन, जहाँ पे जो डिसीजन होते हैं वो एक्सट्रीम लेवल के हो जाते हैं, जैसा कि एक इंडिविजुअल नहीं लेता. ओके, सो व्हाट इज ग्रुप पोलराइजेशन? It has been found that groups are more likely to take extreme decisions than individuals alone. This is known as group polarization. Okay, so इसी फिनोमेना को हम क्या कहते हैं, ग्रुप पोलराइजेशन. ठीक है, जहां पे जो एक इंडिविजुअल डिसीजन लेता है वो शायद उतने एक्सट्रीम वे में नहीं होता जितना कि कोई ग्रुप अगर कोई डिसीजन लेता है तो वो कुछ एक्सट्रीम डिसीजंस ले लेते हैं, कुछ हार्श डिसीजन ले लेता है. सो दिस फिनोमेना इज नोन एज ग्रुप पोलराइजेशन. ओके स्टूडेंट्स, वी कैन कंटिन्यू दिस फिनोमेना इन द नेक्स्ट वीडियो. ओके, वी विल कंटिन्यू दिस फिनोमेना इन द नेक्स्ट वीडियो. व्हाट आर द रिलेटेड फैक्टर्स एंड व्हाट आर द फिनोमेना इन डिटेल. ओके क्लास, थैंक यू सो मच.